इस कहानी में एक रोजर नाम का लड़का होता है जो कि अपने स्कूल की छुट्टियों में अपने घर आ रहा था और उसे घर लाने के लिए उसकी नौकरानी आई हुई होती है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि रोजर अपनी नौकरानी को देखकर मन ही मन खुश हो रहा था। और हम यहाँ पर देखते हैं कि रोजर ने अपनी पैंट को गीला कर लिया था अपनी नौकरानी को देखकर, जो कि ये सब उसकी मॉम देख लेती है। और इसके बाद जब रोजर अपने घर के अंदर आता है तो वो अपनी बहन से मिलता है। इसके बाद उसकी बहन उसे जंगल घुमाने के लिए ले जाती है। अब उसे वहां पर अपनी नौकरानी भी मिल जाती है। फिर उसकी नौकरानी को इमरजेंसी लग जाती है जिसपे वो रोजर को वहां से भगा देती है। भागते भागते रोजर गिर जाता है। फिर उसे एक आवाज आती है, वो इस आवाज का पीछा करने लगता है। फिर वह देखता है कि ये आवाज किसी और की नहीं बल्कि उसकी नौकरानी की ही है, जो कि किसी और के साथ रोमांस कर रही है। ये सब देखकर रोजर फौरन वहां से घर आ जाता है और अब वह अपने कमरे में होता है। फिर उसे वह आवाज दोबारा आने लगती है और अब वह अपने कमरे से बाहर देखता है तो उसे अपनी नौकरानी आधी बाहर हुई दिखाई देती है जिसे कि कोई पेल रहा था।